ਸਸਕਾਲ ਦੋਸਤੋ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਕੇਸੀਜੀ ਟੀਵੀ ਤੇ ਦਰਸ਼ਕੋ ਅੱਜ ਖਾਲਸਾ ਕਾਲਜ ਵੈਟਨਰੀ ਐਂਡ ਐਨੀਮਲ ਸਾਇੰਸਿਸ ਵੱਲੋਂ ਵਰਲਡ ਜੂਨੋਜ਼ਿਸ ਡੇ ਮਨਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਸੰਬੰਧੀ ਸੈਮੀਨਾਰ ਕਰਵਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਖਾਲਸਾ ਗਰਲ ਸੀਨੀਅਰ ਸੈਕੰਡਰੀ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਮੀਂਹ ਬਹੁਤ ਪੈ ਰਿਹਾ ਹੈ ਪਰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਇਸ ਵਿੱਚ ਵੱਧ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਹਿੱਸਾ ਲਿਆ ਹੈ। ਸੋ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਡਾਕਟਰ ਹਰੀਸ਼ ਕੁਮਾਰ ਵਰਮਾ ਜੀ ਨੂੰ, ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਕਿ ਕੀ ਹੈ ਵਰਲਡ ਜੂਨੋਜ਼ਿਸ ਡੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਅਤੇ ਸੈਮੀਨਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕੀ ਗੱਲਾਂ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਣ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਚਲੋ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਸਰ ਨੂੰ। ਸਾਡੇ ਕਾਲਜ 'ਚ ਵੈਟਨਰੀ ਡਾਕਟਰ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਇੱਕ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਸਮਾਜ 'ਚ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਚੇਤ ਕਰਨਾ, ਦੱਸਣਾ। ਅਤੇ ਉਸ ਲੜੀ 'ਚ ਹੀ ਅਸੀਂ ਅੱਗੇ ਵੱਧਦੇ ਹੋਏ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਵਰਲਡ ਜੂਨੋਸਿਸ ਡੇ ਮਨਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਵਿਸ਼ਵ ਪੱਧਰ 'ਤੇ ਇਹ ਦਿਵਸ ਮਨਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਮਨਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਇੱਕ ਫਰਾਂਸ ਦੇ ਬਾਇਓਲੋਜਿਸਟ ਜਾਂ ਸਾਇੰਟਿਸਟ ਸੀਗੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ 1885 'ਚ ਰੈਬਿਸ, ਜਿਹਨੂੰ ਹਲਕਾਪਨ ਹੈ ਕੁੱਤਿਆਂ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀ ਬਿਮਾਰੀ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਕੋਈ 25,000-26,000 ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਸਾਡੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ 'ਚ ਮੌਤ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਉਹ ਬਿਮਾਰੀ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਟੀਕਾ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਉਹ ਟੀਕਾ ਅੱਜ 1885 'ਚ ਅੱਜ ਦਿਨ ਲਗਾਇਆ ਗਿਆ ਸੀ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਯਾਦਾਸ਼ 'ਚ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਰਪਣ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਵਰਲਡ ਜੂਨੋਸਿਸ ਡੇ ਮਨਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਹੋਰ ਵੱਡੀ ਉਪਲਬਧੀ ਸੀ ਕਿ ਪਾਸਚੁਰਾਈਜੇਸ਼ਨ, ਆਪਾਂ ਆਮ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਕੋਆਪਰੇਟਿਵ ਮਿਲਕ ਪਲਾਂਟਸ ਦੇ ਪੈਕਟ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਦੁੱਧ ਦੇ, ਉਹਦੇ ਲਿਖਿਆ ਹੁੰਦਾ ਪਾਸਚੁਰਾਈਜ਼ਡ ਮਿਲਕ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਪਾਸਚੁਰਾਈਜੇਸ਼ਨ ਹੈਗਾ ਉਹਦਾ ਤਰੀਕਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹੀ ਲੂਈ ਪਾਸਚਰ ਜਿਹੜੇ ਸਾਇੰਟਿਸਟ ਸੀਗੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੱਢਿਆ ਸੀਗਾ। ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਕਿ ਦੁੱਧ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਬੋਇਲ ਕਰ ਲਈਏ ਅਤੇ ਫਿਰ ਠੰਡਾ ਕਰ ਲਈਏ ਕੁਛ ਫਿਕਸ ਤਾਪਮਾਨ 'ਤੇ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਫਿਰ ਜਿਹੜੀ ਪਾਸਚੁਰਾਈਜੇਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ, ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਕੀਟਾਣੂ ਵਿਸ਼ਾਣੂ ਜੋ ਵੀ ਜੇ ਮਾਈਕਰੋ ਔਰਗੈਨਿਜ਼ਮਸ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹ ਦੁੱਧ ਦੇ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਅਤੇ ਉਸ ਮੈਥਡ ਨੂੰ, ਉਸ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਮਿਲਕ ਪਲਾਂਟ, ਮਿਲਕ ਫੈਕਟਰੀਆਂ ਅਪਣਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਅਤੇ ਤਾਂ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਵਧੀਆ ਪਾਸਚੁਰਾਈਜ਼ ਸ਼ੁੱਧ ਦੁੱਧ ਮਿਲਦਾ ਹੈਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਸਾਡੀ ਸਿਹਤ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜਾ ਸਹੀ ਹੈਗਾ। ਇਸ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਖਾਲਸਾ ਕਾਲਜ ਸੀਨੀਅਰ ਸੈਕੰਡਰੀ ਗਰਲਜ਼ ਸਕੂਲ ਵਿਖੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਚੇਤ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਣ ਵਾਸਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਸਾਨੂੰ, ਅਸੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਹਰ ਘਰ 'ਚ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਡੋਗਸ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਡੇ ਪਿਆਰੇ ਆ, ਸਾਡੇ ਘਰ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਜੇ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਬਾਈਟ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਗਲੀਆਂ 'ਚ ਵੀ ਬਹੁਤ ਕੁੱਤੇ ਹੁੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਈਟ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਬਚਣਾ ਹੈਗਾ। ਅਤੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਦੁੱਧ ਆਪਾਂ ਪੀਣਾ ਹੀ ਹੁੰਦਾ, ਅਤੇ ਦੁੱਧ ਤੋਂ ਬਣੇ ਬਣੇ ਵੱਖਰੇ ਪਦਾਰਥ ਵੀ ਅਸੀਂ ਖਾਣੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਮਤਲਬ ਕਿ ਕੱਚਾ ਦੁੱਧ ਨਹੀਂ ਪੀਣਾ, ਪਾਸਚੁਰਾਈਜ਼ਡ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਉਬਾਲ ਕੇ ਪੀਣਾ। ਇਹ ਸਾਰੇ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਕਿਹੜੀਆਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈ ਜੂਨੋਸਿਸ, ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਲਿਸਟ ਬਹੁਤ ਲੰਬੀ ਹੈ, 250 ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਪਸ਼ੂਆਂ ਤੋਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦੀਆਂ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਮੋਟੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਮ ਪ੍ਰਚਲਿਤ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣੂ ਕਰਾਇਆ, ਤਾਂ ਕਿ ਕਿਉਂਕਿ ਬੱਚੇ ਹੀ ਸਮਾਜ ਦਾ ਅੰਗ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੱਲ੍ਹ ਵੱਡੇ ਹੋ ਕੇ ਸਾਰਾ ਦੇਸ਼, ਸਾਡਾ ਸਮਾਜ ਸੰਭਾਲਣਾ ਹੈਗਾ। ਅਤੇ ਇਹੀ ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੂਚਨਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਦੱਸਿਆ ਹੈਗਾ, ਅਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਇੰਟਰਸਟ ਸ਼ੋਅ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ, ਅਤੇ ਤਾਂ ਹੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਇਹ ਮੈਸੇਜ ਵੀ ਲਗਾਇਆ ਕਿ ਇਹੀ ਸੁਨੇਹਾ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਸ ਪੜੋਸ, ਦੋਸਤ ਮਿੱਤਰ, ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਦਿਓ, ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਵਧੀਆ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਦੁੱਧ, ਵਧੀਆ ਅੰਡੇ ਅਤੇ ਵਧੀਆ ਮਾਸ ਲਈਏ, ਕੱਚਾ ਨਾ ਲਈਏ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰੀਏ, ਅਤੇ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਵਧੀਆ ਸਿਹਤਮੰਦ ਰਹਾਂਗੇ। ਕੇਸੀਜੀਸੀ ਟੀਵੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਰਲਡ ਜੂਨੋਸਿਸ ਡੇ ਮਨਾਇਆ ਹੈ, ਔਰ ਸਾਡੇ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੈਟਨਰੀ ਕਾਲਜ ਤੋਂ ਡਾਕਟਰ ਹਰੀਸ਼ ਵੀ ਆਏ ਨੇ, ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਟੀਮ ਨੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਇੱਕ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰਨ ਦੀ ਅਸੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਦੀ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਐਨੀਮਲਸ ਤੋਂ ਹਿਊਮਨ ਨੂੰ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ। ਆਪ ਸਭ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋਵੋਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਨਾਮ ਵੀ ਸੁਣਿਆ ਹੋਏਗਾ ਰੇਬੀਜ਼ ਦਾ। ਰੇਬੀਜ਼ ਇੱਕ ਐਸੀ ਬਿਮਾਰੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਡੋਗ ਬਾਈਟ ਤੋਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਹਿਊਮਨ ਨੂੰ, ਔਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਰ ਵੀ ਕਈ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਨੇ। ਬਰੂਸੋਲੋਸਿਸ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਬੈਕਟੀਰੀਅਲ ਬਿਮਾਰੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਵੈਟਨਰੀ ਡਾਕਟਰਸ ਸਰਜਰੀਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਲਾਰਜ ਐਨੀਮਲ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਿੰਫੈਟਿਕ ਸਿਸਟਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਇਮਿਊਨ ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ ਲੋ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਲੋ ਗ੍ਰੇਡ ਫੀਵਰ ਰਹਿੰਦਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ, ਔਰ ਬੜੀ ਹੀ ਖਤਰਨਾਕ ਬਿਮਾਰੀ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਾ ਕਿਓਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਅਸੀਂ ਇਹ ਜਾਣਕਾਰੀ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਪੈਟਸ ਰੱਖਣ ਦੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਹੀ ਸਾਡੇ ਡੇਅਰੀ ਦੇ ਪ੍ਰੋਡਕਟਸ ਜਿਹੜੇ ਨੇ, ਡੇਅਰੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੋਕ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਐਨੀਮਲਸ ਰੱਖਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਚਾਹਵਾਂਗੇ ਕਿ ਇਹ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਵਨ ਹਿਊਮਨ ਟੂ ਈਚ ਹਿਊਮਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਜਾਏ,
सो दैट इन्हां बीमारियों तो बचा जा सके। अजकल एक हॉर्सेज विच भी डॉग सब बीमारी आई है, तुसी अगर उसकी जानकारी दो, एक अपना लोकल केस लोगों के विच सस्पेक्ट होया वे और इन सारिया बीमारिया अगो डिटेल दे विच डॉक्टर हरीश तुहानू दसंगे। हाँ देखो जिवें मैडम ने दस्या हैगा क्योंकि असी वर्ल्ड जिनोसिस डे मना रहे हैं, ये जिवें रेबीज़ की बीमारी है, ब्रुसलोसिस की बीमारी है, ये जे आप कच्चा दुध पीने हैं या सानू डॉग अजकल डॉग बहुत हो गए गिनती तो वो करके उन्होंने बाइट भी हो जाती है तो फिर हल्कापन की बीमारी हो सकती है। इस करके असी उन्हों तो किमें बचना है, किमें टीकाकरण करवाना है, ये बारे असी बच्चों ज्ञान दिता है। तो नाल ही ब्रुसलोसिस नाम की बीमारी जिड़ी कि काफ़ी खतरनाक है, जे एक जानवर हो जाए तो वह बहुत जानवरों को उतों फैल जाती हैगी, बंद हो जाती, एक लेडीज़ अबॉर्शन भी हो सकती है, इन्नी खतरनाक बीमारी। ये क्योंकि अजकल प्रचलन है जोड़ा है कि आप पिग फार्मिंग का भी, तो सूर का मीट आप जिन्हों कहें पोर कहने वह भी काफ़ी प्रचलन चल रहा है क्योंकि उदियाँ बहुत तरह दी प्रोडक्ट्स मार्केट अवेलेबल ने, जे वह भी आप जे कच्चा मांस खा लेंगे, कच्चा पोर्क खा लेंगे तो वो तो भी एक पैरासाइट ज ट्राइचिनेला होंगे वह भी सानू बीमारी हो सकती है। तो ये कल्ली बीमारी जी कुत्तियां तो बिल्लियां तो या घोड़ियां तो या गावां मज्जां तो नहीं होंगी, किसी भी जानवर तो बीमारी हो जाती है। तो सानू बस जिहड़ा सबनों सुनेहा यही है कि दुध आपने उबाल के पीना है, अंडा आपने उबाल के खाना है, चाहे ऑमलेट बनाइए चाहे उबाल के खाइए, तो नाल ही जे आप मीट खाना है चंगी तरह पका के खाना चाहिए है। बहुत तरह कई बार बर्ड फ्लू आ जाता है, स्वाइन फ्लू आ जाता है, बहुत सानू डर लगता है कि असी अंडे खाने नहीं, लोग छड़ देंगे है, जे आप अंडा दुध या मीट नहीं खावे तो सानू जी सा न्यूट्रिशन है साड़ी जी पोषण की जी सिक्योरिटी है वह किमें होएगी, सानू जे उतों जी है जो एनिमल प्रोटीन तो सानू जे पोषण मिलते हैं वह बहुत वधिया होंगे साढ़े, वो साड़ी एक जरूरत है, एक हरेक तंदुरुस्त बंदे की जरूरत है। पर आपां ने यही गल का ध्यान रखना है जे बीमारी फैली है कोई डरन की गल नहीं, आप जे उत्पाद जे पशु उत्पाद है चाहे दुध है चाहे अंडा है चाहे मांस है जे उन्हें पका के चंगी तरह उबाल के खावे तो फिर सानू बीमारी नहीं हो सकती, आप निश्चिंत हो सकते हैं, चाहे बर्ड फ्लू है चाहे कोई पोर्क की बीमारी है चाहे कोई जानवरों की बीमारी, बहुत तरह दी बीमारियां होंदियां रहिंदियां, बीमारी आ जाती है, पिछले लंपी स्किन डिजीज़ आई सी उहदे करके साडे जिहड़ा मवेशियों का काफ़ी जिहड़ी गावां मज्जां सी उहनां दा बहुत नुकसान होया सी, मोर्टैलिटी भी होई सी क्योंकि असी तैयार नहीं सी, हुण उहदी टीका भी बन गया। इह कहिण दा मतलब कि सब नूं इही समाज नूं सुनेहा हैगा जे आपां डॉग रखते हैं या कैट रखते हैं तां बचाओ दे टीके लगवाने हैं, तो उहदे च पेट च जिहड़े कीड़े हुंदे आ उहदे वास्ते भी आपां टीकाकरण करवाना है, उहदे नाल नाल जे आपां गावां मज्जां रखते हैं तो उहनां दा भी टीकाकरण हुंदा है, वह भी सानूं कराउणा चाहीदा है। कहिण दा मतलब कि तुसीं अपने नेड़े दे पशु चिकित्सक वैटरनरी डॉक्टर नाल संपर्क करो, वो संपर्क करके जो भी वह तुहानू हिदायतां देंदे ने ते उस हिदायतां मुताबिक जिहड़ा आपां दुध पैदा करिए अंडे पैदा करिए तां कि जिहड़ा साडा समाज है वह सेहतमंद रहिए, जे आपां शुद्ध ते वधिया उत्पाद जे समाज नूं उपलब्ध करावांगे तां ही जिहड़ा उस समाज ने खा के तंदुरुस्त होना है ते तां ही साडा जिहड़ा देश तरक्की करेगा। बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब। मैं एक गल जरूर इतने मैनशन करना चाहवागी, जिदा रेबीज़ की बीमारी हैगी है, जो कोई भी डॉग बाइट होंगी है तो ह्यूमन भी वेटनेरियन कॉल करते हैं कि मैनू डॉग बाइट हो गई है तो मैं इलाज दसो। मैं जरूर मैनशन करना चाहवागी ह्यूमन ने हमेशा ही अपने ट्रीटमेंट लिए एक ह्यूमन डॉक्टर कंसल्ट करना है, एनीमल्स के लिए असी वेटनेरियनस कंसल्ट करना है। सो इमीडिएटली तुसी अपने कोल जिहड़ा भी डॉक्टर है तुहाडे घर दे कोल तुसी उन्हें कंसल्ट करो और इलाज कराओ, पर हमेशा ही प्रिवेंशन इज़ बेटर दैन क्योर, प्रिवेंटिव रहो, प्रिवेंटिव मेजर्स लवो, वैक्सीन्स कराओ और इन बीमारियाँ तो जे अपन बाइट हो जाती है डॉग के केस बाइट हो जाती है क्योंकि फर्स्ट एड करनी बहुत जरूरी है, डॉक्टर पहुँचने तक सू लगता है 2 घंटे लग जाए, घंटा लग जाए, अद्धा घंटा लग जाए, इस करके जो फर्स्ट एड वो बहुत जरूरी है। जोड़ा वगदा पानी होंगे रनिंग वाटर होंगे वो थले जख्म रख के ते नाल जिहड़ा कपड़े धोण वाला साबण हुंदा देसी साबण उहदे नाल धोई जाओ साबण लगाइए, धोई जाओ साबण लगाइए, ओड पौड कर घरेलू नुस्खे नहीं करने, हल्दी लाती मिर्चा लाती इहो जिहे काम आपां ने नहीं करने, ते आपां ने जिहड़ा है उहनूं धोई जाणा 5-7 बार, जे तुसीं उहनूं धोओगे साबण दे नाल उहदे च जिहड़े जिहड़ा विषाणु हुंदा है वह भी बढ़ते हैगे ते साडी जिहड़ी है बीमारी सानूं होण दे चांसिस बहुत घट हुंदे, ते उस तों बाद आपां ने टीकाकरण करना। कहना मतलब कि फस्ट एड जी है वो तुसी करवानी है तो फिर तुसी जिहड़ा हैगा अपने एक डॉक्टर नूं संपर्क करना है तो वो थानू दसेगा टीका। कई बार साडे दिमाग च हुंदा कि ढिड च टीके लगते जी रेबीज़ वाले 14 टीके लगते हैं, बहुत इह जिहे भ्रम साडे समाज च फैलते हैं, पर मैं इत्थे थानू क्लीयर करना चाहुंदा कि वह जिहड़ा टीका हैगा आम जिवें आपां करोना दा टीका बांह ते लवाया सी उवें ही वह टीका लगना है,
तो पहले दिन लग गया, तीजे दिन लग गया, सत्तवें दिन लग गया, पंद्रहवें दिन लग गया, तीवें दिन लग गया, 90 दिन लग गया। ये 6 टीकों का कोर्स है, बड़ा आम जिहड़ा है टीका, घबराने की कोई गल नहीं हैगी, पर लगवाने बहुत जरूरी है। तो इमीजिएटली थानू जिहड़ा है डॉक्टर नूं संपर्क करना पवेगा। असीं आस करदे हां जानकारी तुहाडे सब दे लई बहुत ही वैल्यूएबल होएगी। आप सब का बहुत धन्यवाद। थैंक यू। सत श्री अकाल सभी नूं। मैं खालसा कॉलेज वेटनरी साइंस एंड एनिमल की तरफ से आज वर्ल्ड जूनोसिस डे जो सीनियर सेकेंडरी गर्ल्स स्कूल जो है उसमें बनाने जा रहे थे, आज हमने वर्ल्ड जूनोसिस डे के बारे में बताया बच्चों को। वी हैव टोल्ड देम व्हाट इज़ द इम्पोर्टेंस ऑफ जूनोसिस एंड व्हाट आर द डिजीजेज विच कैन बी ट्रांसमिटेड फ्रॉम एनिमल्स टू ह्यूमन एंड वाइस वर्सा फ्रॉम ह्यूमन्स टू एनिमल एज वेल। द मेन इंपॉर्टेंट डिजीज जो उसगियाँ रेबीज़ जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो एनिमल्स जो आपके एसोसिएटेड हैं, आपके पेट एनिमल हैं, उनके द्वारा जो है वो आपको होती है। तो इसमें आपको बहुत ध्यान रखना चाहिए कि अगर आपको एनिमल बाइट कर जाता है या उसका सिलाइवा आपके किसी भी बूट को जो है वो लग जाता है, तो उसी बहुत ज़्यादा उदे बारे चेक केयर करनी है। वैक्सीनेशन इज़ द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग विच यू शुड टेक केयर अबाउट दैट एंड द वुंड केयर। वुंड केयर में होगा आपको विद द मोस्ट अल्कलाइन सोप जो है उसके साथ उसको क्लीन करो, लेट द ब्लड टू ऊज आउट एंड देन अप्लाई सम एंड देन उसको ऊज आउट करने के बाद उसको अच्छे से वॉश करना है, धोना है, देन विजिट अ डॉक्टर, द ह्यूमन डॉक्टर फॉर द ट्रीटमेंट एंड वैक्सीनेशन। दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। नॉट ओनली दीज, देयर सो मेनी अदर डिजीजेज विच कैन बी ट्रांसमिटेड बाय एनिमल। द अनदर इंपॉर्टेंट डिजीज विच वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट, विच वी हैड टॉक अबाउट टुडे, वॉज ब्रुसेलोसिस। We don't consume raw milk as such, but we use raw milk byproducts, just like we eat the bakery items, just like the cake, the pastry cakes or the rolls, which may be produced from the raw milk. The cream maybe can be extracted from the raw milk. So consuming that, you are consuming raw milk indirectly, not directly. And there are n number of gateways of diseases which you open when you consume the raw milk. So we are here to guide you on these diseases, what are zoonotic diseases which can be transmitted and what are the care measures. So first and most care measure is go for vaccination of your animal if you have a pet animal at home. The stray animal vaccination is very important. Thirdly, take all the hygienic measures, wash your hands properly, your nails should be all cut. Whenever you handle the animals, make it sure you wash your hands properly before eating your food or before even touching your face. And when you opt for anywhere the raw milk, not directly but indirectly, you should think before eating. Thank you. Sat Shri Akal.